बहुत से लोगों को ये बात सुनकर बहुत ही अजीब लगेगा कि भारत के एक छोटे से किसान ने दूध बेचने के लिए हेलीकॉप्टर खरीदा है। लेकिन मैं बता दूं कि ये बात 100% करेक्ट है। महाराष्ट्र में एक जगह है भिवंडी, वहीं के एक किसान है जनार्दन, जिन्होंने अपने डेयरी के काम के लिए 30 करोड़ का हेलीकॉप्टर खरीदा है। दोस्तों, मैं आप सभी से बस यही कहना चाहूंगा कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। आप एक बात जान लीजिए कि दुनिया का सबसे बड़ा लोहार है टाटा और दुनिया का सबसे बड़ा मोची है बाटा, क्योंकि काम तो दोनों लोहे और जूतों का ही करते हैं। बस आज इनकी इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं इंटरनेशनल मार्केट में। तो दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे और भी इंटरेस्टिंग और अमेजिंग फैक्ट्स हमारे यूट्यूब चैनल पर आते रहेंगे।